सो हे गाइस, कैसे हो? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे। एंड वंस अगेन वेलकम बैक टू द यूट्यूब चैनल गाइस, SR Vlogs 220। सो गाइस, और आज हम जा रहे हैं फिर से छोटा सा राइड और स्विमिंग करने के लिए। देखते हैं गाइस आगे राइड में क्या होता है। हमारे पास ये आज है NS200। अरे यार, ये कहाँ से आ गया गाइस? एक FZ है यामाहा का। और देखते हैं गाइस आगे राइड क्या होता है गाइस। आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहो, ठीक है? और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। हमारा बाइक इधर है, अभी हम इसका चाबी ऑफ करते हैं। अभी हमारा इधर दोस्त का वेट कर रहा है। अब देखो हमारे पास NS भी है और यहाँ पर बिल्कुल नया NS है गाइस। हमारे दोस्त उधर है, देखो गाइस। आज बहुत खतरनाक राइड होता है गाइस। छेड़ो यो हमारा टेंडो भाई देखो गाइस, इधर बहुत एक्साइटेड है आज। और हमारा निमगल भाई फ़ोन में ही बिजी है गाइस। ये देखो फोटो हमारा छेडो भाई, ये भी फ़ोन में बिजी। और हमारा खास बॉडी बिल्डर भाई नेरूप हैंडशेक। व्हाट इज दिस मैन? आज का मेन है ये अकबर है। तेरा मेरा। अभी हमारा इधर दोस्त का वेट कर रहा है। अभी वो क्या कर रहा है गाइस उधर? वो अभी कपड़ा धो रहा है गाइस। देखो ओ भाई, जल्दी करो ना यार, बहुत लेट हो रहा है अभी तो। हमारा इधर है लेजेंडरी बाइक पल्सर 200, लेकिन इसका हालत अभी बहुत ख़राब है गाइस। मैं इसको ही धो देता हूँ। हमारा सुशांत जी आए भन दो ना। सो फाइनली गाइस, अभी हमारा भाई लोग आ गए सब लोग। ये देखो हमारा एक्रा को भी एग्जॉस्ट है गाइस इधर। देखो गाइस साउंड। अभी हमारा बाइक इधर है गाइस, हम भी इधर। गाइस हाल्नु पर्छ गाइस। न गाइस चलो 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 हिना। हमारा बाइक में ना पेट्रोल भी नहीं है अभी तो। जाकर इंस्टॉल करते हैं, ठीक है? प्रो कुदाइन्छ म त है। सो अभी हमारा बाइक का हालत क्या है ना गाइस, जो हमने टाइमिंग चेंज किया था तो इसीलिए हमारा बाइक का जो तान है ना थोड़ा सा डाउन है। कोई बात नहीं, देखते हैं गाइस। आगे हमारा FG। ओ मेरो बाइकको तानै घटिरहेछ नि हौ। अस्ति बनाएकोले बाइकको तानै घटिरहेछ क्या बनाएकोले। तान उयो क्या नयाँ मोबिल हालेर क्या? आगे हमारा भाई आए पड़े गाइस, देखे हो? तिम्रो ना ल्यान्डिङ खतरा छ है गाइस। इधर ये बहुत खतरनाक है गाइस गोलाई। हमारा भाई लोग पीछे आ रहे गाइस। त्यो पहिला कस्तो खतरा थियो यार। ओ कर्नरिङ कस्तो छ? कर्नरिङ कस्तो छ? नहीं लड्दैन गाइस। गएको हो। अभी हमारा इधर 60 चला गया। ओ भाई साहब,
अभी इधर से रास्ता थोड़ा सा खराब है गाइस। रेली ताला में आ गए। अभी हम भाई का वेट कर रहे हैं, ठीक है। अभी लास्ट में आ रहे हैं ना वो भाई, तो इसीलिए हमारा बाइक इधर है। देखो गाइस NS FZ NS और एक NS आ रहा है। देखो हमारा भाई लोग। टेंडू, ओ टेंडू भाई, ओ भाई कैसा फील हो रहा है अभी? गरम गरम बहुत गरम। छेदुप कैसा फील हो रहा है? लाइक चिकन। ओ सुशांत बहुत गर्मी है। बहुत गर्मी। टेंडुप बहुत ठंड लग रहा है। ओ भाई हमारा बाइक भी बहुत हीट हो गया। ये देखो आज बहुत मज़ा आएगा गाइस राइड करने में भी। और जाकर आज रेली खोला पर स्विमिंग करेंगे, बहुत मज़ा आएंगे। ओ भाई ये देखो लेडी राइडर। ये गाइस ये सब रेली जा रहा है क्या? सो गाइस चलो अभी हमारा ना इस पॉकेट से ना इतना गंदा अवसर है ना, क्या बताओ। अभी हमारा वो इस पॉकेट है ना गाइस, इधर भी है ना गाइस। देखो वो सुशांत इधर भी देखो, अच्छा है इधर भी, लेकिन इधर बहुत क्या होता है गाइस, टूरिस्ट लोग होता है ना, तो हम इधर ही जाएंगे, ठीक है। अभी हमारा इस पॉकेट से भी ना इतना गंदा अवसर है ना, क्या बताओ गाइस। अभी गैरेज में बोल रहा था चेंज करो, लेकिन हमारा पास अभी ना पैसा नहीं है ना गाइस, तो इसीलिए हम बाद में चेंज करेंगे, ठीक है। सो गाइस अभी हम इधर से राइट पर जाएंगे। ओ भाई साहब क्या रास्ता है। हो डॉगी क्या कर रहा है? थुक्का लो उधर, क्या कर रहा है अभी? तो थोड़ा सा रॉन्ग साइड से ओवरटेक कर दिया, लेकिन कोई बात नहीं, रास्ता खाली था। ओ भाई मुझे लगा है गाइस आज बहुत इधर क्या है। ओ भाई हेरा तो वो गाइस जाकर देखते हैं। ओ भाई बहुत लोग है गाइस इधर आज त। ओ छैन भने के गर्ने हो? छैन भने कता जाने हो? छैन भने उकालो अघिको जग्गा हेर जाऊँ न ल। ओए भाई साहब बाल बाल बच गया मैं तो। अभी बना उधर गिरी जाएंगे गाइस। पीछे का ब्रेक जब लगाया तो गाइस इतना फिसल गया टायर, क्या बताओ। ओ यार हो भाई साहब क्या गर्मी है गाइस, क्या गर्मी है। लेकिन इधर ना वो टिस्टा रेली में, वो टिस्टा नहीं गाइस, वो रेली में भी ना इतना भीड़ है गाइस। हम जाकर कहाँ पर स्विमिंग करेंगे गाइस, मुझे तो यही लगता है गाइस। ओ भाई इधर देखो तो, इधर तो बहुत लोग है गाइस आज। भाई के हो भन तिम्रो। ओ भाई साहब हमें भी जाना चाहिए क्या उधर? ये देखो अभी हम टिस्टा छठ मुख में। सो अभी हम इधर रेली पर आ गए, देखते गाइस। लगिदिउँ ओ भाई साहब अभी हम इधर, यही है गाइस हमारा स्विमिंग करने का प्लेस, ठीक है।
अभी हम इधर ही स्विमिंग करेंगे। दामी छ हौ झरना यार, छिटो बहुत गर्मी है। सो गाइस अभी हम इधर स्विमिंग करेंगे, ठीक है। और आप लोगों को भी मैं हल्का सा दिखा देता हूँ 1-2 क्लिप, ठीक है। मज़ा आएगा नहीं। आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहे और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। आप लोग मिलते हैं बाद में, ठीक है। सो फाइनली गाइस अभी हम इधर रेली खोला में देख सकते हैं, इधर इतना भीड़ है गाइस, क्या बताऊँ। सब लोग इधर स्विमिंग कर रहा है अभी तो। अभी हमारा बाइक इधर है और हमारा दोस्त लोग इधर है गाइस। सिर्फ दो इधर, थोड़ा सा बता दो आज कैसा फील हुआ। अच्छा फील हुआ ना सुशांक? ओ सुशांक कैसा फील हुआ? अभी अच्छा है। बहुत अच्छा, हाँ, वो पानी में जाके ठंडा हो गया। और हमने बाइक भी इधर धो डाला, बहुत गंदा था ना बाइक, तो इसीलिए हमें अभी अभी बाइक भी वॉश करके इधर खड़ा है। अभी हम इधर जाकर हल्का सा फ़ोटोशूट करेंगे, ठीक है। और ये हमारा एफजेड NS 3 NS 200 और 1 यामाहा का एफजेड है। ओ भाई आपका चप्पल इधर है गाइस, आपका चप्पल। ये आपका सफल करे। निम्गल थोड़ा सा बता दो कैसा हुआ आज स्विमिंग करके? स्विमिंग करके बहुत मजा आया। मज़ा आया ना? तो ठीक है गाइस, जा अब ये रोड में हम हाइपर राइड करेंगे, बहुत खतरनाक होगा गाइस। ये देखो गाइस हमारा स्विमिंग करने का जगह यही है गाइस। बहुत मज़ा आया गाइस।